गजडेली की तरह मैं निकल लिया दुकान के लिए। तो दुकान पहुंचे तो देखा ये सारे के सारे बिखरे चबन पड़े हैं। तो इनको समेट के मैं पहुंच जाता हूँ एक ताबड़तोड़ पार्टी में, क्योंकि आज यहाँ पे गोरवा मोटू साहब और पनीर का न्यू शॉप का उद्घाटन है। लेकिन बंदा इतना ज्यादा एक्साइटेड है ना कि रिबन कट गया, लेकिन इससे फुसफुसिया ही नहीं खोला जा रहा है। और अब जरका बराबर अपने सुशील नैनो को घुमा लीजिए, यहाँ आपको कितने सारे वेराइटीज मिलने वाले हैं। जितना कटवाइएगा ना उतना तक कट सकता है। और देखते ही देखते लोग भी अपना कटवाना शुरू कर दिए, और ये बंदा भी पूरी जोशो खरोश के साथ काटना शुरू कर दिया। अरे मतलब बांटना शुरू कर दिए। तो इसके बाद नाश्ते का रस्म शुरू हो गया, जो कि काफी उत्तम था। तो मैंने भी अपने हिस्से का लेके निकल लिया कि कहीं लत्तम जुत्तम न चल जाए। और अब दुकान आया तो ये Redmi Note 9 आ गया, जिसके थोबड़े को देख के ऐसा लग रहा है कि किसी जंगली कुत्ते ने काट लिया हो। इसलिए फटाफट इसमें ये न्यू डिस्प्ले को फिक्स कर देता हूँ, जिसके बाद ये लौंडा भी चकाचक हो जाता है।